स्कूल के एग्जाम्स बहुत इजी हैं। लाइफ बहुत टफ एग्जाम्स लेती है और वो आउट ऑफ द सिलेबस आता है। ये पता है कि मैथ्स में तो मैथ्स ही आएगा, पर लाइफ में कुछ भी आ सकता है। यहाँ बस्ते का बोझ उतना भारी नहीं होता जितना आगे जिम्मेदारियों का बोझ भारी होता है।